हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए हमारी खास मोहब्बत से नहीं वाकिफ बहुत अनजान लगती हो, हमें मिलना जरूरी है, हकीकत ना समझती हो। कोई कैसे समझ पाए किसी के दिल का अफसाना, मोहब्बत में कोई आशिक क्यों बन जाता है दीवाना।